हेलो दोस्तों, आज हम आए हैं एक रास्ते में पंप पे गाड़ी स्टार्ट करने। गाड़ी में लिखा हुआ है स्टार डिनाइड मॉल फंक्शन। और अपन लगाते हैं इसमें कंप्यूटर। अपना लैपटॉप हो गया ऑन। अब करते हैं बाकी आगे। हम करते हैं फॉल्ट कोड चेक BS6। इसमें अपन को SCR रीसेट करना इसमें पड़ेगा तो और गाड़ी में आ जाएंगे लेवल 50 का बता किलोमीटर की रखा है। रेंज। फिर 50 किलोमीटर चलेगी, स्टार्ट वापस बंद हो जाएगी। तो इसके अंदर फिर अपन को प्लेसिंग करनी पड़ेगी ECM की। जब ECM प्लेसिंग करेंगे, सब कुछ सही है, यूरिया आ रहा है, मोटर चल रही है, डोजिंग सही है, इंजेक्टर सही है, फिर गाड़ी की ECM प्लेसिंग करो, गाड़ी ओके हो जाएगी कई लोगों।